हेड अपन ने लगा के टाइमिंग चेन इंस्टॉल कर दी है। और ये इसकी टाइमिंग, ये इसका नीचे का डॉट इस कट पे रहेगा, ठीक है। टाइमिंग चेन पे ये डॉट है और ये क्रेन पे डॉट है। ये इसकी क्वार्टर है, क्वार्टर बिल्कुल टॉप पे रहेगी। और ये इसके चेन के ऊपर मार्किंग आपको दिख रहा होगा हल्का सा यहाँ पे, ये है। और ये इसकी बिंदी है ऊपर कैम की, इनटेक की, सॉरी एग्जॉस्ट की। और ये इनटेक की, इनटेक पे ये रहा इसका निशान, ठीक है। ये इनटेक है, ये एग्जॉस्ट है। ये इसकी रेनॉल्ट क्विड की टाइमिंग, ओके।